बिल्कुल ढीला बहुत और करें। बस बस। चलो, तुरंत आराम मिल जाता है, इनका कहना है तुरंत ही आराम मिल जाता है। कमर में दर्द था और यहाँ गर्दन में दर्द था, वो आराम मिल गया डॉक्टर साहब। आइए। इनका हम करने वाले हैं C2 मैनिपुलेशंस, मतलब हड्डी नंबर 2 हमारी यहाँ से 7 मणके होते हैं, दूसरी हड्डी। जैसे ही C2 हड्डी को उठाएंगे यहाँ से, ढीला छोड़े, बिल्कुल ढीला। तो जैसे आपने इसमें करने वाले C5 C6 यानी सबसे नीचे वाला मणका, यहाँ वाला बीच वाला मणका। बहुत इस तरफ से करेंगे C3 C4, जिसकी वजह से C4 C5 की वजह से हाथ में जो दर्द जाता है, यानी आपने कॉमन देखा होगा हाथ में झंझनाहट होना, यहाँ होना, वो यहीं से निकलता है, इसी रीजन से निकलता है। उसी को हम खोलने वाले हैं आपको। हाँ जी, बहुत ज़्यादा आराम मिला, काफ़ी रिलैक्स हो गई है अब। जैसे आवाज़ आती है खट से आराम मिल जाता है। हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। और कोई परेशानी है आपको? और तो नहीं है, बाकी थोड़ा कमर में दर्द रहता है। कमर वाला कर रहे हैं हम लोग। खड़े होने पहले जांच लेते हैं कमर का दर्द कहाँ से रहा। तो कमर में दर्द है, अभी डॉक्टर साहब कमर दर्द ठीक करेंगे। इनका ना यहाँ से किस तरह की मशीन है डॉक्टर साहब? इनका यहाँ से नव दबा हुआ है, ये इसको नर्वोस्कोप बोलते हैं। अच्छा। ये इंटरनेशनल मशीन है। लेटिंग उल्टा लेटना पड़ेगा मुझे लगता है। मेरी तरफ नहीं, मेरी तरफ अभी आए। इसको ऐसे रखिए, ऐसे ऐसे पकड़ लीजिए, इसको इस तरीके से पकड़ के टाइट रखिएगा। अब हम खोलने वाले हैं इनका L4 L5 का मणका। हाथ पकड़ के रखिएगा जी, ढीला छोड़ें, बस सांस लें, अंदर बाहर करें, बस दूसरी तरफ जाइए। अब खोलेंगे L5S1। आइए आगे और आगे और आइए और आइए और आइए, बस बस ढीला छोड़ें बिल्कुल। तुमने L4 L5 खोला, L5S1 खोला, बस नीचे की तरफ सांस बाहर करिए, वेरी गुड। बस एक और सांस बाहर करेंगे, छोड़े, यस, आ जाइए। आराम मिला मैडम? काफ़ी, मतलब इंस्टेंट एकदम रिलैक्स हो गया काफ़ी पीछे से। अच्छा अच्छा अच्छा। जो अब हड्डी घूमी हुई है, क्योंकि हम एक तरफ लेटते हैं, एक तरफ सोते हैं, एक तरफ बैठते हैं ना, तो हमारी हड्डियां भी थोड़ा टिल्ट हो जाती, घूम जाती, उसको हम सेट करने वाले हैं। इस तरीके से हमने जो ऊपर वाली हड्डी है C1, उसका रोटेशनल फिक्स किया है। लो जी, डन। आराम मिला मैडम? हाँ जी, काफ़ी अच्छा, ज़्यादा अच्छा। रिलैक्स हो गया फिर से। अच्छा अच्छा, धन्यवाद आप। थैंक यू, थैंक यू।